अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे भाई साहब दोस्त? ठीक ठाक रहिए से हैं जी। एक्सीवेटर DX डुसान 140 कोरिया में खड़ी है। कोई बंदा अगर इसका शौक़ रखता है तो मुझे बता दे, मैं उसको पर्सनल पे नंबर सेंड कर दूंगा, मंगवा सकता है इंशाअल्लाह। पाकिस्तान से 5 लाख सस्ती मिलेगी। तो ये वीडियो इसकी थोड़ी सी है, उन्होंने सेंड की हुई है। ये इसका अंदर वाला हिस्सा है कैबन का, और मशीन बहुत ही साफ़ है और नॉर्मल सी चली हुई है। तो ये इसके अंदर मैक लगा हुआ है जी भाईजान, आप देख सकते हैं। और इसकी तस्वीरें भी मैं आपको दिखाने लगा हूँ। जितनी मर्ज़ी तस्वीरें देखें और चेक करें। इंशाअल्लाह पाकिस्तान में आप मशीन का रेट चेक कर लें और आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। कोई भी किसी किस्म की भी मशीन आप मंगवाना चाहते हैं तो आप मेरे साथ रब्ता करें। इंशाअल्लाह भाई का नंबर दूँगा, जो मशीन आप पसंद करेंगे वो आपको मंगवा के देगा और पाकिस्तान से 4-5 लाख सस्ती होगी इंशाअल्लाह। जी ये देख लो, इंशाअल्लाह आपको मज़ा आएगा। इस तरह की मशीन मंगवा के देते हैं वो, और गारंटी होते हैं इंजन की, पंप की, असम्बलियों की, ट्रांसमिशन की, 4 चीज़ों की गारंटी होगी। मशीन इधर आएगी, अगर मौके पे आपको पास ना आए उधर छोड़ दो, अपने पैसे ले लो, जो मर्ज़ी करो, अच्छी मंगवाओ या उससे अच्छी मंगवाओ। उसके बाद अगर कोई और मंगवाना चाहते हैं वो भी मिल जाती है। उम्मीद है कि आपको ये मशीन ज़रूर पसंद आई होगी, ज़रूर। ये 16,782 घंटे चली हुई है और समझ लो कि बिल्कुल ही अपनी हालत में, टोटल किसी किस्म का कोई इशू नहीं है इसमें, कोई मसला मसाइल नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, लाइक भी कर दिया करें और कमेंट में अपनी राय का इज़हार भी किया करें। आपके लिए इंशाल्लाह अच्छी अच्छी वीडियो लेके आऊँगा जो आप लोगों को पसंद आएंगी। ये जब सर्विस हो जाएगी ना, उसके बाद आप देखना कि एक्सीवेटर की क्या हालत है। क्योंकि बाहर से जब ये मंगवाते हैं इसी तरह ही मंगवाते हैं, इधर पाकिस्तान में आती है, फिर सर्विस होती है, उसके बाद इसका रंग रोगन निकलता है, फिर ये बुलबुल का बच्चा बन जाता है। ठीक हो गया।